एक बार हुआ था कि मैं नया था तो मैं लैंडिंग करा, कोलकाता की लैंडिंग थी, मैं काफ़ी नया था, 500-600 घंटे होंगे मेरे, तो कप्तान ने कहा लैंडिंग करेगा, मैं हाँ सर करूँगा, मैं करिए, मैं धाड़ जहाज दे मारा भाई। कहाँ पे? धाड़ कलकत्ता में धाड़। तो हमारी एक लिमिट होती है कि अगर इस लिमिट के ऊपर आपने पटका है तो आपको रिपोर्ट भरनी होती है। भाई मैं नया मुझे लगा भाई नौकरी गई, बट फिर मैंने रिपोर्ट फाइल की भाई। तो फिर एक होता है कि आपको गेट पे खड़े होकर सब पैसेंजर को सी ऑफ बोलना होता है। ओके। 180 बंदा था, 170 बंदा गाली दे के गया हो चेहरे पे भाई, चेहरे पे। अबे कुछ तो अलग, मतलब साउथ के लोग तो अपनी लैंग्वेज में लेके जा रहे हैं, पंजाबी को तुम्हें समझ में आया? एक कहता है माये साड़ देता है। क्या होता है भाई मतलब ये भी बाद में बता। ठीक है बाद में पंजाबी पीपल बताओ कमेंट में। बट लोग गुस्से में फोन पटकते हैं, इन्होंने सीधा फ्लाइट पटक